हे गाइस, आज स्केच नहीं एक पेंटिंग शेयर कर रही हूँ। इसमें मैंने ग्रीन लीव्स और येलो टोन यूज़ किया है ताकि एक फ्रेश वाइब आ सके। हर लिप्स का पैटर्न अलग बनाने में काफ़ी पेशेंस लगा, स्पेशली उनकी डिटेलिंग में। मुझे सिंपल चीज़ों को आर्टिस्टिक टच देना बहुत पसंद है और ये आर्टवर्क उसी का एक पार्ट है। आपको इस पेंटिंग में सबसे अच्छा क्या लगा? कलर, पैटर्न या ओवरऑल लुक? कमेंट करके ज़रूर बताएं। और अगर आपको मेरी ये पेंटिंग पसंद आया तो सपोर्ट करना ना भूलें। थैंक्स फॉर वॉचिंग माय वीडियो।